हाय फ्रेंड्स, अगर किसी को लंबे समय से खांसी, जुकाम, सर्दी की प्रॉब्लम रहती है और काफी सारे डॉक्टर को दिखाने के बाद भी वो नहीं जा रही है, तो आज मैं आपको एक ऐसा वर्ड बताने वाली हूँ जिससे आपको इस प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाएगा। वो शब्द है अयाल डाबरे। इसे आपको डेली 51 टाइम चैंट करना है। अगर आप इसे रिचुअल के साथ करते हैं तो ये और भी ज्यादा इफेक्टिव परिणाम देता है। अगर आप इसका रिचुअल जानना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए मेरे नंबर पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं और अपनी कंसल्टेशन बुक कर सकते हैं। ऐसी ही अनेक जानकारियों के साथ मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। और हाँ, मेरी वीडियो को शेयर करना और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।